बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दाल चने की पंजीरी। ये बहुत ही मज़ेदार बनती है और बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो चले चलते हैं, बनाते हैं पंजीरी को। ये मैंने 1 किलो दाल ली है और दाल को अच्छे से साफ़ कर लिया। तो अब इसको थोड़ा सा भून लेंगे और इसको पीस लेंगे, ठीक है। अब दूसरी तरफ कढ़ाई में देसी घी डाला 1 पाव के करीब। पहले 1 पाव डाल देना, अगर कम पड़े तो फिर और डालना। और इसमें हम इसको थोड़ा सा पिघलने देंगे। जब ये घी पिघल जाएगा ना, तो उसमें फिर चने की दाल का जो आटा बनाया ना हमने, वो इसमें डालेंगे, इसको भूनेंगे। वैसे तो हमने दाल भी भून ली है, तो ये आटा भी चने का भून लेंगे। तो घी इसमें कम लग रहा है, तो घी मैं और डालती हूँ। ये देखें। तो इसको हल्की आंच पे भूनना है, तेज़ आंच पे नहीं भूनना, हल्की आंच पे भूनना है। अगर तेज़ आंच पे हम भुनेंगे ना, तो ये दाल जल जाएगी और इसमें फिर खुशबू आने लगेगी। और हल्की आंच पे भुनेगी तो दाल भुन जाएगी और बड़ी बेहतरीन सी इसमें खुशबू आएगी। दाल भून के मैंने निकाल ली है। फिर उसी कढ़ाई में थोड़ा सा और घी शामिल करें। तो उसमें हम डाल देंगे आधा किलो सूजी डाल देंगे। और सूजी अगर आपके पास है ना, किलो दाल है तो आधा किलो सूजी या 1 पाव भी आप डाल सकती हैं। सूजी इसलिए डाली है क्योंकि दाल थोड़ी सी ना, फिर ऐसे वो बच्चे नहीं खाते ना, सूजी होगी ना तो खा लेंगे। तो इस सूजी को भी हल्की आंच पे भून लेना। जब तक इसकी खुशबू नहीं आए तब तक इसको भूनते रहना है। खुशबू बहुत प्यारी आ रही है। अब जो हमने दाल भून के रखी है ना, ये भी इसमें मिक्स कर दें। आप चाहें तो पहले सूजी भून लें, उसके बाद दाल डाल देना भून कर, या जैसे आपकी मर्ज़ी। इसको मिक्स करेंगे। चूल्हा हमारा हल्का ही रहने देना। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना। ये दोनों चीज़ों की इतनी प्यारी खुशबू आ रही है, बहुत प्यारी खुशबू आ गई है। अब इसमें जो भी आपके पास अवेलेबल है ना, नट्स वगैरह, सबसे पहले इसमें चीनी जाएगी। आधा किलो ही इसमें चीनी जाएगी। अगर आप मीठा खाना, तेज़ खाना पसंद करते हैं तो आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से डाल देना, वरना फिर 1 किलो दाल में आधा किलो चीनी सही है। इसको अच्छे से मिक्स करना है। इसको अच्छे से मिक्स करके, तो अब इसमें कोई भी आपके पास है ना, ड्राई फ्रूट वगैरह ये है। चीनी थोड़ी सी मुझे कम लग रही थी, मैंने थोड़ी सी और डाली है। तो ये इसमें खोपरा जाएगा, पिसा हुआ खोपरा और कटा हुआ खोपरा। ये इसमें किशमिश जाएगी, ये बादाम कूटे हुए ये जाएंगे। जितना आप खुश्क मेवा जितना आप डाल सकते हैं ना, उतना डाल दें, क्योंकि इनसे तो इसका जायका और भी अच्छा हो जाएगा। जितना आपके पास है ना, वो डाल दें। अब इसको करते हैं अच्छे से मिक्स करेंगे। चूल्हा हमने ऑफ कर दिया। तो अच्छे से मिक्स करके, तो किसी आप बर्तन में डाल के रख दें। तो सुबह नाश्ते के टाइम खा लें, दोपहर में खा लें चाय के साथ, या ऐसे ही बच्चों को दे दें। ये सर्दियों में ना बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसकी ना कोई जोड़ों की दर्द वगैरह जो होती है ना, वो नहीं होती। और आप लाजमी बना के खाइए। देखें जी फाइनल लुक कितनी माशाल्लाह मज़ेदार, और देखने में भी इतनी अच्छी लग रही है, और खाने में तो ये है ही मज़ेदार। चलें, दुआओं में याद रखना। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह हाफिज़।